Hello everyone, welcome to Kiran Learners Academy. As we all know, Kiran Learners Academy is a very renowned name. This publication house has been serving the nation from last 50 years and has started the new batch for banking. Actually, it's a crash course for as SBI has announced the vacancies. So it's a crash course for SBI PO as well as SBI clerk. I, Sumit Ghalyan, will be taking your few subjects of the reasoning, basically such as coded inequalities, syllogism, puzzle, sitting arrangement, input and output. So you can say the major portion of the reasoning will be covered by me. Let's start first of all, okay, what all these topics are. Okay, for example, if I talk about the coded inequalities, first of all, coded inequalities ki agar hum baat karein, coded inequalities ek aisa chapter hai jo aapka 5 marks ka aata hai. Okay, all the topics which I have said, like coded inequalities, syllogism, puzzle, sitting arrangement, input and output, they all cover 5 marks each. Okay, means 5 marks, not definitely ke coded inequality syllogism sab 5-5 ke aayenge, aisa koi zaruri nahi hota pyare bachcho. Okay, but for example, as your puzzle, you will be having 2 or 3 type of puzzles. Okay, it covers around 15 marks. Then you have syllogism, short questions will be there, 5 marks. And out of input and coded inequalities, one question would be for sure. मतलब one question का मतलब है कि आपके 5 number, ठीक है? मतलब मैं एक पूरे set की बात कर रहा हूँ, ठीक है? Coded inequalities कई बार तीन number की आ जाती है. Similarly, input output जो है, वो भी कई बार 3 number का आ जाता है. मतलब they varies. But अगर puzzle आया है, syllogism आया है, तो वो आपका 5 marks का almost हमेशा रहता है. तो let's हम बात करते हैं पहले coded inequalities की. Coded inequalities में प्यारे बच्चों क्या होता है, for example, आपके पास major 3 signs होते हैं. One is this, greater than, one is this one, lesser than, and one we have equal to. ठीक है, तो इसी के इन दोनों को अगर मैं mix करता हूँ तो मेरे पास एक और आता है, that is greater than equal to. अगर equal to और less than को mix करते हैं तो हमारे पास एक नया sign बन के आता है, that is lesser than equal to. तो majorly we have these 5 signs in different questions. मतलब जब हम questions को करेंगे, ये 5 questions, 5 signs होते हैं आपके majorly. ठीक है, हमेशा ध्यान रखने की बात जो होती है, that is जो ये first floor है, ये आपका second floor है प्यारे बच्चों, और ये आपका third floor है. ठीक है, first floor और third floor को कभी भी mix नहीं किया जाता. ठीक है, coded inequalities में आपके कई तरीके के questions बनते हैं. जैसे एक बिल्कुल basic questions होते हैं कि जैसे a is greater than b, b is greater than c type के questions. Second type का जो इसमें question आता है आपका, वो आया था आपका either or का questions. You'll be given with 5 options. ठीक है, 5 options आपके रहते हैं. First आपके रहता है only first follows, second only second follows, third पे आपका आता है either one or two follows, नेक्स्ट पे आता है आपका नीदर वन और टू फॉलोस या फिर नन फॉलोस, और जो आखिरी जो ऑप्शन होता है आपके पास मैक्सिमम केसेस में, दैट इज बोथ फॉलोस. ठीक है, आपको अपनी थोड़ी सी सूझबूझ के साथ कुछ टिप्स और ट्रिक्स मैं आपको बताऊंगा, ठीक है, जिससे आप कोडेड इनइक्वालिटीज को बहुत, मतलब बिल्कुल 10 to 20 सेकेंड्स में उस क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हो. बिकॉज इन बैंकिंग योर मेजर थिंग इज अबाउट टाइम मैनेजमेंट, हाउ यू मैनेज योर टाइम. ठीक है, क्योंकि स्किल सबके पास होती है, स्किल सेट सबके पास होता है बच्चा, लेकिन जो बच्चा बैंकिंग के एग्जाम के अंदर टाइम मैनेजमेंट कर जाता है वो सक्सेस हो जाता है. ठीक है, क्योंकि आपको टाइम मैनेजमेंट के साथ आपको जो सेक्शनल कट ऑफ है उसको भी क्लियर करना होता है और ओवरऑल कट ऑफ को भी क्लियर करना होता है. ठीक है, इसलिए अपने जो क्वेश्चंस हैं, नंबर ऑफ क्वेश्चन जो आपने चूज करने हैं, उसको बहुत समझदारी के साथ चूज कीजिएगा. ठीक है, आपको प्रैक्टिस की साथ चीजें हो जाएंगी. हम हर टाइप के क्वेश्चन को कवर करेंगे. ठीक है, चलिए जैसे मैं बात करता हूँ क्वेश्चन की, फॉर एग्जाम्पल एक क्वेश्चन आपके सामने, ए ग्रेटर देन बी, ग्रेटर देन इक्वल टू सी, उसके बाद सेमी कॉलन है, फिर सी ग्रेटर देन, सॉरी सी के बाद, उसके बाद मान लो है ये लेसर देन डी, और फिर ग्रेटर देन इक्वल टू ई, उसके बाद सेमी कोलन ई लेसर देन इक्वल टू एफ. ये आपके सामने एक स्टेटमेंट गिवन है प्यारे बच्चों. ठीक है, और इसके बाद आपके सामने 4 कंक्लूजन है, तो आपको बताना है कि इन चारों में से कौन कौन से कंक्लूजन फॉलो करेंगे, कौन सा कंक्लूजन फॉलो नहीं किया जाएगा. ऑब्वियसली यू नो द बेसिक थिंग्स. फर्स्ट इज दिस, ए इज ग्रेटर देन सी. सेकेंड इज, A is lesser than equal to D.
थर्ड वी हैव बी ग्रेटर देन ई, फोर्थ ई ग्रेटर देन इक्वल टू ए। ठीक है प्यारे बच्चों, तो हमारे पास ये चार ऑप्शंस है। ठीक है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि फर्स्ट पार्ट का थर्ड पार्ट से कोई लेना देना नहीं होता, ये थोड़ा सा बेसिक मैं आपको बता रहा हूँ। जब आप नंबर ऑफ क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर रहे होंगे तो आपके सामने एक ही क्वेश्चन गिवन है, ठीक है, एबीसी। अगर मैं इसी को, ये जो क्वेश्चन आपको, इसको एक पूरे फॉर्म में लिखूं तो कुछ ऐसा लिखा जाएगा, ए बी सी, उसके बाद आएगा डी, यहाँ पे ई, और ये बन गया आपका एफ। ठीक है, आपके सामने ये क्वेश्चन था। अब उसका जो नेक्स्ट को, जब उसको सीरीज को ब्रेक कर दिया गया ढंग से, पूरी कंप्लीट सीरीज बना दी गई, तो ये आपके सामने आता है। ठीक है, बात करते हैं फर्स्ट ऑप्शन के। फर्स्ट ऑप्शन क्या कहते हैं, ए इज ग्रेटर देन सी। अब करना किस तरीके से इस क्वेश्चन को, कितनी जल्दी, क्योंकि साइन सारे उल्टे पुल्टे हैं, कोई बड़ा है कोई छोटा है। आपको फोकस करना है किस चीज पे, स्टेटमेंट के अंदर कुछ भी दिया हो वो मैटर नहीं करता, आपको हमेशा कंक्लूजन को देखना है। नीचे जो चार कंक्लूजन दिए हैं प्यारे बच्चों, आपको उनको चेक करना है, हाउ यू विल सी इट। अब देखिए, ए से सी तक जाना है, मतलब मुझे यहाँ ए से सी तक जाना है। चलिए मैं इनको मैं फिर से लिख दे रहा हूँ यहाँ पे ऑप्शंस को, आपको क्लियर रहे कि चल क्या रहा है। ठीक है, ये चार ऑप्शन है, मुझे ए से सी तक जाना है प्यारे बच्चों। तो ए यहाँ पे है, सी यहाँ पे है, तो करने का तरीका क्या है क्वेश्चन का, कि आपको चेक करना है कि इनके बीच साइन कौन कौन से आते हैं। सबसे पहले ये साइन आता है, फिर ये साइन आया, बस ये दो साइन आते हैं, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे। ठीक है, तो इन दोनों में अब ध्यान रखने की बात क्या चीज क्या है, इन तीनों के अंदर सबसे बड़ी पावर इसकी है और नीचे वाले तीनों के बीच सबसे बड़ी पावर इसकी है। ठीक है, तो अब आपको पावर के हिसाब से आंसर को सिलेक्ट करना है। ठीक है, अगर यहां बात करें तो इन दोनों में बड़ी पावर किसकी हुई, इसकी। क्या हमारे पास यही साइन अवेलेबल है, हाँ बिल्कुल ये साइन अवेलेबल है, तो ये आपका आंसर फॉलो करेगा करेगा। सेकंड इज, ए इज लेसर देन ग्रेटर टू डी, तो ए से चलते हैं। सबसे पहले आया ये, फिर दिस साइन ग्रेटर देन इक्वल टू का, और उसके बाद आ जाता है लेसर देन इक्वल टू का। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि फर्स्ट फ्लोर का थर्ड फ्लोर के साथ कोई कनेक्शन नहीं होगा, तो जैसे ही ये दोनों के दोनों साइन अपोजिट होंगे तो आप उस ऑप्शन को देखते ही कट कर दीजिएगा, वो ऑप्शन कभी भी फॉलो नहीं करेगा। सिमिलरली अगर मैं थर्ड के ऊपर बात करूं, थर्ड पे चलते हैं, मुझे जाना है बी से ई तक। साइंस को हम चेक करते हुए चलेंगे, देखिए जैसे ही बी से सी गए, हमारे सामने दो ऑप्शन, दो जो साइन थे वो क्लैश कर गए, और जैसे ही साइन क्लैश करेंगे तो वो ऑप्शन भी आपका फॉलो नहीं करेगा प्यारे बच्चों। लास्ट में चलते हैं ई, ई टू ए, ई हमारे पास यहाँ पे है और ए हमारे पास यहाँ पे है, तो अब बात हो रही है रिवर्स की, समझ रहे हैं। अभी तक हम सामने से चल रहे थे, कोडेड इनइक्वालिटीज में दो तरीके से चीज चलती है, एक सामने से चलती है एक पीछे से चलती है, मतलब वन फ्रॉम द लेफ्ट साइड एंड वन फ्रॉम द राइट साइड। तो जब बात कर रहे हैं राइट साइड से चलने की, तो साइंस जो है, जितने भी साइंस है वो सब के सब प्यारे बच्चों अपोजिट हो जाएंगे। तो साइन जैसे ही अपोजिट होगा, पहला साइन ये आया, दूसरा साइन ये हो गया, मतलब ये वाला साइन इधर, इसमें कन्वर्जन हो गया, लेसर देन का साइन ग्रेटर देन में कन्वर्ट हो गया। और जैसे कि आपको पता है कि दो साइन जो अपोजिट्स हैं, फर्स्ट फ्लोर थर्ड फ्लोर कभी नहीं मैच करेंगे, तो ये भी गलत हो गया। तो इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर प्यारे बच्चों आपको बन जाता है, दैट इज ओनली फर्स्ट फॉलोस। आई होप इट इज क्लियर टू एवरीवन कि चीजें होनी किस तरीके से है। ठीक है, ये सिर्फ बेसिक था जो मैंने अभी आपको बताया, सो दैट आपको आइडिया लग जाए कि चीजें होंगी किस तरीके से। हम डिफरेंट डिफरेंट ट्रिप टिप्स के साथ क्वेश्चंस को करने जा रहे हैं। ठीक है, चलिए इसके बाद जो सेकंड चैप्टर की मैं बात कर रहा हूँ, दैट इज योर सिलोगिज्म। ठीक है, हम सिलोगिज्म के बारे में बातें करते हैं। हियर इज योर क्वेश्चन, सिलोगिज्म। ठीक है, क्वेश्चन आपको गिवन है, ऑल क्लाउड्स आर रेन्स, ऑल रेन्स आर वॉटर। उसके साथ कंक्लूजन क्या गिवन है, ऑल क्लाउड्स आर वॉटर, सम क्लाउड्स आर वॉटर, सम वॉटर आर क्लाउड्स, ऑल क्लाउड्स आर, ऑल वॉटर आर क्लाउड्स, सम क्लाउड्स आर नॉट वॉटर। मतलब कि आप लोग देख सकते हैं कि जितने भी कंक्लूजन्स हैं वो सब के सब किसके बीच है, क्लाउड और वॉटर के बीच है। ठीक है, मतलब के क्लाउड्स यहाँ पे है प्यारे बच्चों और वॉटर यहाँ पे है, इन दोनों के बीच है, मतलब कि हम दोनों की दोनों स्टेटमेंट्स को लेके चलेंगे। अब देखो, करने के सिलोगिज्म को करने के कई तरीके होते हैं, तीन चार तरीके से ये चैप्टर कवर किया जा सकता है, लेकिन ध्यान देने की बात यह है कि आपने जिस तरीके से अगर आपने फॉलो किया हुआ, अगर आप वेन डायग्राम से चैप्टर को करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन हम जो करेंगे
चैप्टर को विदाउट वेन डायग्राम करेंगे, क्योंकि वेन डायग्राम से चीजें 70-80%, ये कह लो 90% तक ठीक हो जाती है, लेकिन कई बार जब थोड़ा सा टिपिकल चीजें आती हैं तो वहां पे वेन डायग्राम फेल होता हुआ नजर आता है, कुछ क्वेश्चन ऐसे आते हैं। तो हम कोई भी चैप्टर, मतलब पूरा का पूरा चैप्टर विदाउट वेन डायग्राम कवर करेंगे। दो, मैं आपको बताऊंगा कि इसको वेन डायग्राम में कैसे किया जाएगा, ताकि जो बच्चे वेन डायग्राम से करते आ रहे हैं उनकी भी चीजें क्लियर हो जाए उनको बहुत अच्छे से। चलिए बात करते हैं क्लाउड्स और वाटर की। ठीक है, सबसे पहले जिसे चैप्टर को कैसे करेंगे मैं आप थोड़ा सा आइडिया दे देता हूं। हम चैप्टर को करेंगे पॉजिटिव और नेगेटिव के हिसाब से, ऑल और नो के हिसाब से, यूनिवर्सल पर्टिकुलर के तरीके से। ठीक है, तो बच्चों बात क्या है, कभी भी स्टेटमेंट नहीं चेक करनी, ये मेरा मैं हमेशा बताता हूं अपनी क्लास में। आपको सिलोगिज्म के अंदर प्यार बच्चों स्टेटमेंट को चेक नहीं करना है, आपको चेक क्या करना है, कंक्लूजन, कि आपका कंक्लूजन कहां से लेके कहां तक जा रहा है। ठीक है, अब चलिए बात करते हैं क्लाउड और वॉटर की। तो बात करूं, क्लाउड्स यहां पे हैं, वॉटर यहां पे है, दोनों ही स्टेटमेंट पॉजिटिव है। ऑल क्लाउड्स आर रेन, सेकेंड इज ऑल रेन्स आर वॉटर। तो दोनों ही स्टेटमेंट अगर पॉजिटिव है तो एक बात हमेशा याद रखिए, दोनों पॉजिटिव स्टेटमेंट का कंक्लूजन हमेशा पॉजिटिव होगा। और दोनों स्टेटमेंट कनेक्ट कैसे होंगी, अब भाई वॉटर से सॉरी क्लाउड से वॉटर तक जाना है तो कनेक्ट करने का भी तो तरीका होगा ना। जब दोनों को कनेक्ट कैसे किया जाएगा, कोई एक कॉमन वर्ड हो, तो कॉमन वर्ड क्या है हमारे पास, रेन है। और किसी एक कॉमन वर्ड के साथ प्यारे बच्चों ऑल या फिर नो लिखा हो, तो इनमें से देखते हैं कौन सी स्टेटमेंट में ऑल लिखा है। हम देख सकते हैं कि सेकंड वाली स्टेटमेंट में ऑल लिखा हुआ है, मतलब कि आप ये समझिए ये रेन जो है आपका क्या है, फ्लोर्स है। ठीक है, एक फर्स्ट फ्लोर है, एक सेकंड फ्लोर है, एक ग्राउंड फ्लोर है, फर्स्ट फ्लोर है, जैसे भी आपको ठीक लगे। और ये ऑल जो है ये आपका लिफ्ट है। ठीक है, मतलब कि आपका लिफ्ट है, ऑल फर्स्ट फ्लोर से सेकंड फ्लोर अगर आपको जाना है तो ऑल के थ्रू जाया जाएगा, वो लिफ्ट की तरह काम करेगा। तो दोनों स्टेटमेंट यहां कनेक्ट होगी प्यारे बच्चों। अब देखिए, दो स्टेटमेंट पॉजिटिव है तो उनका कंक्लूजन हमेशा पॉजिटिव होगा। तो जितने भी नेगेटिव कंक्लूजन है सबसे पहले तो वो एलिमिनेट हो जाएंगे, मतलब के फिफ्थ में सम क्लाउड्स आर नॉट वॉटर एलिमिनेट हो गया, सम वॉटर आर नॉट क्लाउड्स एलिमिनेट हो गया, नो वॉटर इज क्लाउड, नो क्लाउड इज वॉटर। तो ये चार कंक्लूजन तो देखते ही निकाल दो। अगर स्टेटमेंट पॉजिटिव है तो उसी वक्त नेगेटिव को खत्म, वो तो होंगे ही नहीं, उसके अलावा जो बचेंगे वो होंगे। और इसमें भी आपके वही ऑप्शंस होते हैं बच्चों जो आपके कोडेड इनइक्वालिटीज में थे, कि ओनली वन फॉलोज, ओनली टू फॉलोज, इधर वन और टू फॉलोज, नाइदर वन और टू फॉलोज, नन फॉलोज, या फिर बोथ फॉलोज। ठीक है, चलिए बात करते हैं फर्स्ट की, ऑल क्लाउड्स आर वॉटर। क्लाउड्स यहाँ पे है, वॉटर यहाँ पे है। ऑल के आगे देखिए क्या लिखा हुआ है, सॉरी क्लाउड के आगे देखिए क्या लिखा हुआ है, ऑल लिखा हुआ है, तो मतलब दिस कंक्लूजन विल फॉलो। अगर स्टेटमेंट पॉजिटिव है तो इसका मतलब ये नहीं है कि जितने भी पॉजिटिव कंक्लूजन है वो सारे फॉलो होंगे, नहीं, इसका मतलब ये है कि कंक्लूजन होंगे तो सिर्फ पॉजिटिव होंगे, उन पॉजिटिव में से कौन कौन से फॉलो होंगे वो हम चेक करेंगे। तो ऑल क्लाउड्स आर वॉटर बिल्कुल वैलिड पॉइंट हो गया। सेकंड, सम क्लाउड्स आर वॉटर, देखो जब जैसे ये स्टेटमेंट यहाँ कनेक्ट हुई ना, ये समझो ये एग्जिस्ट नहीं कर रहा इतना हिस्सा, तो आप एक स्टेटमेंट इसको पढ़ सकते हो, ऑल क्लाउड्स आर वॉटर, ये आपकी स्टेटमेंट बन गई। ठीक है, एक तरीके से। ठीक, तो जब सारे के सारे बादल पानी है, ध्यान रखना बच्चा सिलोगिज्म काल्पनिक चैप्टर है, इसका वास्तविकता से कोई लेना देना नहीं है, और अगर ऐसा होता है तो ये मात्र एक संयोग है। ठीक है, तो ऑल क्लाउड्स आर वॉटर, सिंपली ऑल क्लाउड्स आर वॉटर फॉलो कर गया। जब सेकंड इज सम क्लाउड्स आर वॉटर फॉलो कर गया, जब सारे बादल पानी है तो कुछ बादल तो अपने आप पानी होंगे। अब बात करते हैं रिवर्स में, सम वॉटर आर क्लाउड्स, सम वॉटर आर क्लाउड्स, यहाँ पे हमेशा सम छिपा होता है मेरे प्यारे बच्चों। ठीक है, स्टेटमेंट के एंड पे, पॉजिटिव स्टेटमेंट के एंड में पीछे सम छिपा होता है, तो सम वॉटर आर क्लाउड्स पढ़ सकते हैं उसको रिवर्स में, तो थर्ड कंक्लूजन भी फॉलो हो गया। लास्ट इज ऑल वॉटर आर क्लाउड, क्योंकि मेरे पास देखो यहाँ पे क्या छिपा हुआ है, सम छिपा हुआ है ना, तो जब यहाँ सम छिपा हुआ है तो आप सम को ऑल नहीं पढ़ सकते, आप थोड़ी सी चीज को सारा नहीं बोल सकते, लेकिन बहुत सारी चीज को कह सकते हो कि थोड़ा है। ठीक है, जैसे इसी के बाद जैसे एक कह सकते हैं कि कुछ बच्चे इंजीनियर है। ठीक है, सम बॉयज आर इंजीनियर, कुछ लड़के इंजीनियर है, आप कह सकते हो, क्या आप ये बोल सकते हो कि ऑल बॉयज आर इंजीनियर, आप कोई बात कहेंगे सम बॉयज आर इंजीनियर, आप उसको ये नहीं कह सकते ना कि ऑल बॉयज आर इंजीनियर। लेकिन अगर उसने कहा कि ऑल बॉयज आर इंजीनियर, कि सारे के सारे लड़के इंजीनियर है, तो आप तब बोल सकते हो कि कुछ लड़के भी इंजीनियर होंगे।
सिमिलर केस यहाँ पे है, क्योंकि मेरे पास यहाँ पे सम छिपा हुआ है, तो सम वोटर आर क्लाउड को मैं ऑल वोटर आर क्लाउड नहीं पढ़ सकता, तो फोर्थ ऑप्शन गलत हो जाता है। तो हमारे पास ऑप्शन बचे 1, 2 एंड 3, तो राइट आंसर हो जाएगा ओनली फर्स्ट सेकेंड एंड थर्ड फॉलोस। क्लियर है प्यारे बच्चों? ठीक है, ये था आपका सिलोगिज्म का वन टाइप। आप अगर जो बच्चे प्रैक्टिस कर रहे होंगे उन्होंने देखा भी होगा, ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी आप लोग अटेम्प्ट कर रहे होंगे, तो सिलोगिज्म के क्वेश्चन दो तरीके के आते हैं। एक स्टेटमेंट ऊपर होती है, कंक्लूजन नीचे गिवन होता है। सेकंड, कंक्लूजन ऊपर होता है, स्टेटमेंट नीचे गिवन होती है। और बच्चा फंसता कहां है, जब कंक्लूजन तो ऊपर दे दिया जाए और स्टेटमेंट को नीचे दिया जाए, तब बच्चा कंफ्यूज हो जाता है उस केस में कि मैं करूं तो क्या करूं, मैं क्या सारी की सारी स्टेटमेंट्स का वेन डायग्राम बनाऊं, या सारी की सारी स्टेटमेंट में कुछ अप्लाई करूं, कोई ट्रिक अप्लाई करूं, अपना टाइम बचाऊं या वेस्ट करूं। ठीक है, चलिए देखते हैं। ऐसा ही क्वेश्चन आपके सामने है, ठीक है, ऊपर आप कंक्लूजन गिवन है, नीचे आपको स्टेटमेंट गिवन है। ठीक है, मतलब कि एक क्वेश्चन रिवर्स सिलोगिज्म का आ जाता है। ध्यान रहे बच्चा, हम कोई भी क्वेश्चन वेन डायग्राम से नहीं करने वाले हैं, ठीक है। हाँ, लेकिन मैं आप लोगों को बताऊंगा जरूर कि किस तरीके से चीजें होंगी। ठीक है, कंक्लूजन ऊपर है, स्टेटमेंट नीचे है, ये रिवर्स सिलोगिज्म का क्वेश्चन है। अब देखिए, 1, 2, 3, 4, 5 स्टेटमेंट मेरे पास है। अब क्या पांचों की पांचों स्टेटमेंट का अगर आप वेन डायग्राम बनाएंगे तो आप अपना टाइम वेस्ट करेंगे, जो आपके जो कि आपको बिल्कुल नहीं करना है। तो हम इस क्वेश्चन को करने जा रहे हैं विदाउट वेन डायग्राम, सी कैसे होगा। फर्स्ट कंक्लूजन क्या कह रहा है, सम बैग्स बीइंग शर्ट इज अ पॉसिबिलिटी। मतलब के बैग और शर्ट के बीच कोई ना कोई कनेक्शन होना चाहिए, वैलिड पॉइंट। सेकेंड इज सम पेंट्स आर बैग इज अ पॉसिबिलिटी, कि बैग और पेंट के बीच भी कोई ना कोई लॉजिक या कोई ना कोई रिलेशन उनके बीच डेवलप होना चाहिए, तभी आप बता सकते हो। ठीक है, चलिए अब स्टेटमेंट के ऊपर बात करते हैं। All shirts are ties, some bags are ties, no pant is there। रिवर्स सिलोगिज्म के क्वेश्चन आप लोग एलिमिनेशन से करिएगा तो बहुत जल्दी हो जाएंगे। आपको दिमाग लगाने की या ज्यादा टेंशन लेने की उसमें बिल्कुल जरूरत नहीं है, टाइम बिल्कुल वेस्ट करना, सिर्फ लाइन को पढ़ना है और आप उसका जवाब लगा पाएंगे। कैसे, देखिए वो बोल रहे नो पेंट इज बैग। अब उसने यहां पे हमें पता है कि इन दोनों के बीच रिलेशन होना चाहिए, लेकिन ये क्या बोल रहा है कि नो पेंट इज बैग, पेंट और बैग के बीच कोई रिश्ता नहीं है, तो मतलब कि आपकी ये वाली स्टेटमेंट फॉलो नहीं करेगी। सेकेंड पे आते हैं, ऑल शर्ट आर टाइज, नो बैग इज टाई, ऑल पेंट्स आर शर्ट। अब देखिए यहां पर एक नया वर्ड आ गया, ठीक है, टाई पहले वाले में भी था लेकिन उसमें दूसरी लाइन से हमने एलिमिनेट कर दिया था। ठीक है, सेकंड में टाई आ गया, लेकिन हमारे पास स्टेटमेंट में कहीं पे भी टाई गिवन नहीं है। क्लियर है, टाई कहीं पे भी गिवन नहीं है। शर्ट का और टाई का संबंध दिखाया गया है, पैंट और शर्ट का बताया गया, लेकिन बैग के बारे में कोई बात ही नहीं कही है, तो इसलिए ये वाला ऑप्शन भी एलिमिनेट हो गया। थर्ड पे आते हैं, सम शर्ट्स आर टाइज, सम बैग्स आर टाइज, देन इज नो पेंट इज बैग। फिर से देखिए, पेंट और बैग के बीच कोई रिलेशन नहीं है, लेकिन हमको तो उसके बीच रिलेशन चाहिए, इसलिए थर्ड ऑप्शन एलिमिनेट। वेन डायग्राम बनाने की बिल्कुल जरूरत नहीं पड़ रही है। नेक्स्ट इज सम शर्ट्स आर टाइज, सम बैग्स आर टाइज, नो पेंट इज बैग। फिर से नो पेंट इज बैग, तो कंक्लूजन मतलब आपकी स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि पेंट और बैग के बीच कोई रिलेशन है ही नहीं। सिमिलरली यहाँ पे कहीं पे लिखा होता नो बैग इज शर्ट, तो आप तब भी नेगेटिव कर देते। ध्यान रखिए, कंक्लूजन पॉजिटिव है तो आपकी स्टेटमेंट भी पॉजिटिव होगी। रिवर्स सिलोगिज्म जैसे सामने से चल रहा है फॉरवर्ड सिलोगिज्म, पॉजिटिव स्टेटमेंट गिव्स पॉजिटिव कंक्लूजन, नेगेटिव स्टेटमेंट गिव्स नेगेटिव कंक्लूजन। सिमिलरली जब रिवर्स सिलोगिज्म होगा तो पॉजिटिव कंक्लूजन मीन्स पॉजिटिव स्टेटमेंट, नेगेटिव कंक्लूजन मीन्स नेगेटिव स्टेटमेंट। ठीक है, चारों के चारों गलत हो गए हैं, एक हमारे पास लास्ट वाला बचता है, दैट इज सम शर्ट्स आर टाइज, सम बैग्स आर टाइज, ऑल पैंट्स आर शर्ट। शर्ट और टाई के बीच रिलेशन है, बैग और टाई के बीच रिलेशन है, पेंट और शर्ट के बीच रिलेशन है, पॉजिटिव स्टेटमेंट है, आपके कंक्लूजन भी पॉजिटिव है, कंक्लूजन पॉजिटिव है तो मतलब उसकी स्टेटमेंट भी पॉजिटिव रही होगी, स्टेटमेंट पॉजिटिव है तो मतलब उसका कंक्लूजन भी पॉजिटिव रहेगा, अगर नेगेटिव कंक्लूजन है तो उसकी स्टेटमेंट भी नेगेटिव होगी, पॉजिटिव स्टेटमेंट नेगेटिव स्टेटमेंट है तो उसकी कंक्लूजन भी नेगेटिव बनेगी। तो विदाउट वेन डायग्राम हमने बना लिया, फिफ्थ इज द राइट आंसर, सो ओनली फिफ्थ फॉलोस। क्लियर है प्यारे बच्चों बात? ठीक है, ये था आपको थोड़ा सा, मैंने आपको आइडिया दिया है इन दो चैप्टर्स के बारे के, कोऑर्डिनेट इनइक्वालिटीज और सिलोगिज्म होगा किस तरीके से। ठीक है, थैंक यू एंड हैव अ गुड डे।